900 वॉट का ये स्टेरियो क्लास डी एम्पलीफायर बोर्ड शॉर्ट हो चुका था, पूरी तरह बंद। हमने खराब पार्ट्स बदले, ट्रैक रिपेयर किया और इसे फिर से चालू किया। अब ये वापस फुल पावर में बज रहा है, एकदम क्लियर साउंड के साथ। पूरी रिपेयर प्रोसेस देखने के लिए फुल वीडियो देखना न भूलें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। 900 वॉट का ये स्टेरियो क्लास